एक बार फिर कफ सिरप के जहर का कहर देखने को मिला है। कफ सिरप से कई मासूमों की मौत हो चुकी है। सरकार ने दावा किया है कि उसने दवा को बिल्कुल बैन कर दिया है, पर दवा अब भी अस्पतालों में बिक रही है। और बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि बैन के बाद भी सिरप बच्चों तक कैसे पहुंच रहा है। यह लापरवाही आखिर है किसकी, और इसे लेकर सभी जिम्मेदार पल्ला झाड़ने में क्यों लगे हैं। सरकार इसे लेकर जांच की बात तो करती है, लेकिन सवाल यह है कि इतने निर्देशों के बाद भी बच्चों को यह जहर दिया जा रहा है। एक रिपोर्ट हमने तैयार की, साथ में देखते हैं। डीग के उड़की दल्ला से दिल दहला देने वाली खबर आई है। यहाँ के गरीब और विकलांग दंपत्ति रचना और मनोज कुमार जाटव ने अपने इकलौते बेटे भानु को खो दिया। महज 2 साल का भानु, जिसकी मासूम मुस्कान ही उनके जीवन की सबसे बड़ी उम्मीद थी, अब इस दुनिया में नहीं रहा। परिजनों के मुताबिक सरकारी अस्पताल से मिली कफ सिरप पीने के बाद कुछ ही देर में भानु बेहोश हो गया और फिर होश में नहीं आया। भानु को खांसी और जुकाम था। परिजनों से नजदीकी मुढ़िया स्वास्थ्य केंद्र ले गए, जहां डॉक्टर ने सरकारी पर्ची पर कफ सिरप की दवा थमा दी। सिरप पीने के कुछ ही मिनटों बाद बच्चा बेसुध हो गया। सबसे चौंकाने वाली बात ये रही कि बाद में जब टीवी और अखबारों में कफ सिरप से बच्चे की मौत की खबर आने लगी, तब जाकर परिजनों को शक हुआ। उन्होंने पहचान लिया कि भानु को दी गई दवा वही थी जिसकी वजह से देश भर में बच्चों की जान जा रही है। कैसे उसकी तबीयत बिगड़ी थी, ये बताइए। तबीयत बिगड़ी थी, 18 तारीख को मुंडिया लेगा था मैं उसको। शाम को दवाई दी थी, फिर शाम को दवाई दी थी और सुबह उसको होश नहीं हुआ। उसकी ज्यादा तबीयत खराब होती होगी। हाँ। फिर नंगर लेगा मैं। हाँ। और ज्यादा गंभीर हो गया। हाँ, वहाँ पे दम छोड़ दिया उसने। बताया जा रहा है कि जो डेक्सामेथासोन जो कफ सिरप है, क्या उसी से ही उसकी तबीयत बिगड़ी थी? उसी से बिगड़ी थी। 17 दिन गुजर चुके हैं, कोई मामला आपका सामने नहीं आया। अब कैसे जानकारी मिली कि आपको उसी सिरप के पीने से ये तबीयत खराब हुई है? जैसे अखबारों में खबरों में देख रहे हैं, जैसे जब पता पड़ी थी, जब मालूम हुआ था। अच्छा। हाँ, ये बताइए कि आपके बच्चों को शुरुआत में क्या हुआ था? उसे खांसी जुकाम था। हाँ। और हम दिखा लाए 18 तारीख को। हाँ, तो वो शाम को दी थी, हमन खूब बढ़िया खेला शाम को। तो शाम को वो दूध पिला के सुला दिया। हाँ। तो शाम को सवेरे उसने चेत ही न करा। अच्छा। मैं उनसे बोल रही, मैं नहीं सुने, ये चेत नहीं कर रहा, ये न करे, इस दवा का असर है। तो वही के चक्कर में हम रह गए। फिर डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने जो कही ये शीशी दी मैं, हाँ ये दी। डॉक्टर ने कही इसके 4 केस आए हैं ऐसे ही, तो मैं तो अलवर रेफर करूंगा ऐसे। तो वो वहीं पे दम छोड़ गया। क्या लगता है आपको, जो कफ सिरप से जो बच्चों की मौत हो रही है, कहीं ना कहीं आपके बच्चे की मौत उसी से हुई है? हाँ उसी से हुई है, वही दवाई दी थी। अच्छा। डॉक्टर साहब ने कह दी इसी से, मैंने कहा इसी से यही दवाई दी थी। यही दी और ना मन कुछ भी दिया उसको। अच्छा। वही शीशी दी, उससे चेत नहीं करा उसने, नहीं करा उससे, वही दी बस। और हमन कुछ भी नहीं दिया। डॉक्टर ने कह दिया हाँ ये शीशी दी मैं, हाँ ये दी। तो इसका यही से काम हुआ है। प्राइवेट सरकारी डॉक्टर है, कोठी पे दिखाया मैंने, तो उसने कह दिया, वहीं पे दम छोड़ गया वो। परिजनों ने दावा किया है कि जब उन्होंने सवाल उठाए तो चिकित्सक ने वो सरकारी पर्ची वापस ले ली, जो इलाज का एकमात्र सबूत थी। अब ये कदम और ज्यादा संदेह पैदा करता है। क्या कुछ है जो छिपाया जा रहा है? राजस्थान में जहरीली दवाओं से मासूमों की मौत का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी कई बार घटिया दवाओं और सिरप की वजह से बच्चों की जान गई, लेकिन हर बार प्रशासन ने सिर्फ जांच का भरोसा दिया, कार्रवाई नहीं की गई। दिक्कत कोई शिकायत नहीं थी बच्चे के, खूब सही स्वास्थ्य था बच्चा। तो बच्चे के अचानक ही तबीयत खराब हुई थी, तो ये उसको लेकर मुंडिया हॉस्पिटल लेके गए थे। मुंडिया हॉस्पिटल ले जाने के बाद में उन्होंने जो सिरप दी थी, उस सिरप से ही बच्चे की अचानक तबीयत खराब हो गई। खराब हो जाने के बाद में ये उसको नगर ले गए। नगर ले जाने के बाद में जो जगदीश यादव डॉक्टर था, उसने कहा था कि ये जो दवाई दी है सिरप, उस सिरप से इसकी तबीयत खराब हो चुकी है। और उस सिरप से बहुत ही बच्चे, कम से कम 4-5 बच्चे मतलब गुजर चुके हैं। तो मैं परमात्मा से ये गुजारिश करता हूँ कि ये परमात्मा दुआ मांगता हूँ कि किसी के बच्चे के जैसे हमारे बच्चे की हादसा हुई है रोके, किसी बच्चे की ना हो, किसी भी बच्चे की ऐसी हादसा ना हो। मेरे भाई विकलांग है, इनकी जो लेडीज है वो भी विकलांग है। बाकी हमारे इस बच्चे की जो अब डॉक्टर से हमने कहा था मुंडिया में जाके, तो मुंडिया में डॉक्टरों की
कुछ लफ्ज तो ये थी कि साहब ये तो कंपनी वालों की लापरवाही है, हमारा इसमें कोई कसूर नहीं है। फिर थोड़ी देर बाद में वो बयान बदलते हैं कि कभी कहते हैं वो साहब मैं तो था ही नहीं यहाँ, मैं तो वहां था उसमें। ये बताइए कि आपको कैसे पता लगा कि उस सिरप से ही आप 17 दिन बाद आपको इस मामले की जानकारी मिल रही है? अरे जी हमको तो हमने वो न्यूज देखी है, अखबार में न्यूज देखी है, उस न्यूज में देखते बच्चों का फोटो भी देखा है हमने, काफी बच्चों का। तो उस फोटो देखने के बाद हमको अचानक भय हुआ था, जब हमने उनका फोटो देखा था, जब हमको भय हुआ था कि हमारा बच्चा भी इसी उससे गुजरा है, इसी सिरप से गुजरा हुआ है हमारा बच्चा। प्रदेश में अब तक इस जहरीली दवा की वजह से 5 मासूमों की मौत हो चुकी है, लेकिन सरकार का दावा है कि सिरप बिल्कुल ठीक है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय ड्रग कंट्रोलर का कहना है कि इनमें से 2 बच्चों की मौत कब सिरप में मौजूद किसी केमिकल की वजह से हुई है। अब सवाल यह है कि आखिर दोनों की रिपोर्ट्स में इतना अंतर क्यों है और किसका दावा सही है। अब आपको बताते हैं कि इस कफ सिरप में आखिर है क्या। तो ये खांसी कम करने की दवा है, सूखी खांसी में दी जाती है, खांसी पैदा करने वाले संकेतों को रोकती है। दवा केमिकल प्रोसेसिंग से तैयार होती है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एक्टिव कंपाउंड इसमें शामिल है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को देने की मनाही है। 2 से 6 साल के बच्चों के लिए खुराक तय है। नींद, चक्कर, हल्का पेट दर्द हो सकता है। किडनी लीवर की समस्या तो दवा ना लें। मौत के इस सिरप की वजह से अब तक किन मासूमों की मौत हुई है, आइए आपको बताते हैं। सम्राट, उम्र 2 साल, सेवर थाना, भरतपुर, खांसी की सिरप पी थी। सिरप पीने पर 5 घंटे सोया रहा, भरतपुर में भर्ती हुआ, फिर मौत हो गई। तीर्थराज, उम्र 2 साल, वैर, भरतपुर का रहने वाला, खांसी की दिक्कत थी। सिरप पीने के 4 घंटे तक सोया रहा। जेके लोन, जयपुर में रेफर हुआ। जेके लोन में तीर्थराज की मौत हो गई। निधियांश, उम्र 5 साल, खोरी ब्रह्मांड, सीकर, सीएससी से सिरप ली थी। सुबह 11:30 बजे दवा पी, सुबह 3:30 बजे मौत हो गई। अनस, उम्र 6 साल, चुरू का रहने वाला था, खांसी की सिरप पी थी। सिरप पीने पर हालत गंभीर हुई, जयपुर के जेके लोन में मौत हो गई। भानु, उम्र 2 साल, डीग का रहने वाला था, खांसी की सिरप पी थी। सिरप पीने के बाद होश में नहीं आया। इस पूरे मामले के पीछे कोई खेल भी हो सकता है। निशुल्क योजना की दवा सस्ती है, बाजार से 10 गुना सस्ती होती है। निर्माण लागत घटाने की कोशिश हो सकती है। घटिया पैकिंग भी खतरनाक होती है। बाजार में सप्लाई यही, लेकिन दवा अलग है। निशुल्क और बाजार के लिए अलग बैच है। सवाल ये है कि दवा में गड़बड़ी नहीं तो मौत कैसे हुई? सब कुछ ठीक है तो बच्चे बीमार क्यों पड़ रहे हैं? छोटे बच्चों के लिए खतरा, बड़े क्यों बीमार हैं? क्या मानकों के अनुसार दवा की पैकिंग है? घटिया पैकिंग में सरकारी सप्लाई क्यों की जा रही है? जब सब ठीक है तो फिर निलंबन क्यों हो रहे हैं? राज्य सरकार और स्वास्थ्य विभाग को अब सिर्फ जांच की घिसी पिटी बातों से आगे बढ़ना होगा। ये मासूमों की मौत नहीं, ये पूरे सिस्टम की मौत है, जिसे गरीब, असहाय और मासूम रोज भुगत रहे हैं। सवाल ये है कि आखिर इस पर सख्ती से कार्रवाई के लिए और कितनी जिंदगियों को कुर्बान होना होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, एनडीटीवी, राजस्थान।